ये मैं हूँ और ये मेरा भाई है। ये मेरा भाई है कहाँ? ये मेरे बाबा हैं। देखिए ये मेरे बाबा हैं। ये मेरा भाई है बैठा हुआ है। ये मजदूर काम कर रहे हैं। उधर पे दीवार बन रही है। ये देखें इधर पर दीवार बन रही है। उधर पे मोटर है। उधर पे ये देखिए ये दीवार बन रही है सारी। उधर पे हमारा गेट भी बन चुका है। और इधर पे हमारी दीवार है। यहाँ पर हमारे पड़ोसियों की दीवार है। और इधर पे न्यूज़ बताते हैं कब यह दिन नीचे गिर चुका है। नहीं यार ये बात झूठ कह रहा है। और हमें गिरा था पर इससे ज़्यादा नहीं गिरा था। इधर पे दीवार बन रही है और उधर पे दीवार बन रही है। मैं आगे का आपको दिखा देता हूँ। ये तो इधर पे डंडा पड़ा है। उधर पे ये ईंटें इधर पे और इधर पे दीवार बन रही है। ये देखने पे ईंटें पड़ी हैं। उधर पे दीवार बन रही है। इधर पे पाइप है और इधर पे कूलर रखा है वो बजरी है। और उधर पे भी वो रखे हैं गेट। ये सीमेंट उधर पे ये मिस्त्री काम कर रहे हैं। देखिए यार ये देखिए सामने से। और आज की वीडियो में इतना ही। आप सब लोग को अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और जितना हो सके उतना शेयर करिएगा। अल्लाह हाफिज़।